क्या हो गया मुन्ने को? क्या हो गया मुन्ने को? हैं? क्या हो गया मुन्ने को? क्या है ये? किसे देख रहे हो? हैं? क्या नहीं कर रहा, वो तो बातें कर रहा है। देखो, देख रहा है, मुझे नहीं देख रहा, फोन देख रहा है कि ये क्या आ गया हाथ में। मैंने इधर वो क्या बोले, बातें कर लो हमसे, कर लो बातें। आई अल्लाह, आई अल्लाह, कर लो बातें, कर लो बातें। अच्छे बच्चे हो तुम तो। दिन में बातें करते हो, रात को क्यों नहीं करते? रात को क्यों रोते हो तुम? बता दो हमें, रात को क्यों रोते हो? हाँ हाँ, क्यों रोते हो रात को? हाँ हाँ, रात को क्यों? कहाँ देख रहे हो? क्या है ये? कहाँ देख रहे हो? मुझे देख लो, मुझे देख लो, हैं? मुझे देख लो, मुझे देख लो, मुझे। क्या है ये? क्या चीज है? है क्या चीज है जिसे देख रहे हो ये? क्या है ये? क्या है ये? है क्या चीज है ये? हाँ हाँ, बोलो। हाँ, आय हाय। इधर देखो, इधर इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, आय हाय, इधर देखो, इधर देखो, इधर इधर देखो, इधर। आय अल्लाह अल्लाह, अब रोएगा, अब रोएगा। हाँ, अब बस रोना शुरू होने वाला है ना? हाँ, अब रोना शुरू होगा, अब रोएगा भैया, अब मुन्ना रोएगा, हमारा जोर से रोएगा। हाँ, रोएगा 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 रोएगा, बस 2 मिनट हो गए, 3 मिनट ना। ओ आ आ हाँ, एक तो बच्चे को गंदी सी दवाई खिला दी है, ऊपर से लिटा के रखा हुआ है। दवाई खिला के लिटा दिया, गोदी में भी नहीं ले रहा कोई है। बहाना है, एक टाइम बहाना करता बच्चा, ये 2 दिन के बाद करता। यहाँ दिन में 3-3 बार हो रहे हैं। कोई बात नहीं, हमारा मुन्ना दूध भी तो पी रहा है इतना। मुन्ने का काम ही क्या है? बस दूध पीता है, छू छू पोती करता है, बस है। पर सोता नहीं है, सोने भी नहीं देता। हाँ, देखो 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 देखो, बस रो गया रो गया। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, गोदी में आ जाओ, आ जाओ गोदी में आ जाओ।